तो गाइस आज मेरा बिल्कुल भी मन नहीं था कुछ भी खाना खाने का। तो आज मैंने बहुत ही ज़बरदस्त सी कनौर की ये वाली नूडल्स मैंने बनाई है। और इसमें भी इतना बड़ा सा पैक जो मसाले का मिलता है, तो वो मैंने अब इसमें ऐड करना है। और अब ये देखें आप, ये मैं मसाला ऐड कर रही हूँ। क्योंकि ये मसाला बहुत ही स्पाइसी है इसलिए मैं फुल ऐड नहीं करूँगी। अगर आपको भी बहुत ज़्यादा स्पाइसी पसंद है तो आप सारा मसाला ऐड कर सकते हैं। तो ये है मेरी फेवरेट डिश आज जो मैं खाने लगी हूँ।